Good morning, students. Look at your chapter 12, Birds and Insects. Birds, most birds fly. Mostly birds उड़ सकते हैं. They have feathers and wings to fly. उनके पास wings, पंख और feathers होते हैं उड़ने के लिए. Birds eat with their beaks. जो birds हैं वो अपनी beak, चोंच की सहायता से खाते हैं. They eat grains, nuts and worms. क्या क्या खाते हैं बर्ड्स? ग्रेन्स, अनाज, नट्स भी खाते हैं और वॉर्म्स मीन्स छोटे मोटे कीड़े मकोड़े खाते हैं. पिजन, आउल, हैन, स्पैरो एंड पैरट. सम बर्ड्स लाइक ऑस्ट्रिच, कीवी एंड पेंगुइन कैन नॉट फ्लाई. ऑस्ट्रिच, कीवी और पेंगुइन जो हैं वो बर्ड्स उड़ नहीं सकते. इंसेक्ट्स हैव 6 legs. इंसेक्ट्स की 6 legs होती हैं. मोस्ट इंसेक्ट्स क्रॉल. सभी इंसेक्ट्स जो है क्रॉलिंग यानी कि रेंग सकते हैं. सम कैन फ्लाई और कुछ उड़ सकते हैं. मॉस्किटो, हाउस फ्लाई, कॉकरोच एंड ग्रासशॉपर, बटरफ्लाई. नेम 2 more insects that you see around. अपने आसपास आप कौन से 2 इंसेक्ट देख सकते हो? बग एंड वास्प. नाउ फिल इन द ब्लैंक्स. मोस्ट बर्ड्स फ्लाई. मोस्टली सभी बर्ड्स उड़ सकते हैं. दे हैव डैश टू फ्लाई, विंग्स टू फ्लाई. उनके पास पंख होते हैं जिनकी सहायता से वो उड़ते हैं. बर्ड्स ईट विद देयर बीक्स. जो पक्षी होते हैं वो अपनी बीक्स, चोंच की सहायता से खाते हैं. इंसेक्ट्स हैव डैश लेग्स. 6 legs होती हैं इंसेक्ट्स की. मैच द बर्ड्स एंड इंसेक्ट्स विद देयर नेम्स. हमें बर्ड्स को उनके इंसेक्ट्स उनकी पिक्चर के साथ मैच करना है. दिस इज ग्रासशॉपर, स्पैरो, आंट, crow, cockroach, parrot, pigeon and mosquito. Color this picture of butterfly. What is this? Butterfly. आपको खुद इस पर कलर करना है सुंदर सुंदर. बाय बाय.